डिफरेंशियल ओपन किया गया है इस टिप्पर का जो CWS से आई थी। इसमें जो है स्टार पिनियन का वाशर जो है टूट के पूरा खत्म हो गया है। स्टार पिनियन वाशर जब खत्म हो जाता है ना, तो गाड़ी जब टर्निंग लेती है राउंड में, कर्वेचर में, तो उसमें आवाज आता है। क्या होता है कि प्ले हो जाता है उसमें क्राउन और पिनियन। पिनियन सही है। क्राउन भी थोड़ा दिखाइए इधर। क्राउन भी देखिए, ये जो है ये सतह अप डाउन दिख रहा है ना, सतह ऐसे थोड़ा और ऐसे दिखाइए। ये देखिए, यहाँ गड्ढा है, यहाँ गड्ढा है, चेंज करना पड़ेगा, नया लगाना पड़ेगा। देखिए ये जो है क्राउन भी खत्म है। आयल कल जब निकला एकदम मिल्की जो है आयल हो गया था, इसको इमल्सिफाइड हो गया था, तभी जो है समझ गए थे कि इसमें प्रॉब्लम है। देखिए पूरा खा गया। धड़धड़ा के चलने का मतलब यही था जो बोले थे ना, आवाज। पूरा डिसमेंटल कीजिए, क्या करोगे। ठीक।